कहीं अपनी फिक्र में नाकिस रह गया ये कहना गुस्ताखी है वो बात जो बड़े बड़े अदब में कहीं नजर नहीं आती वो आपको उर्दू के अदब में नजर आती है ये मैं बहुत आ, नाज और गुरूर से ये बात नहीं कह रही बहुत एतबार से ये बात कह रही हूँ खामोश रहिएगा आप कहानी का फन देखिए इंतजार साहब मेरे सामने बैठे खुदा जाने इनकी कितनी कहानियों ने मुझे कितनी और कहानियां पढ़वा दी क्योंकि इनकी कहानी के जितने हवाले थे जब मैं वो ढूंढने निकली तो कभी इन्होंने मुझे महात्मा बुद्ध तक पहुंचाया कभी मंदिरों की घंटियों से उलझाया कभी दरख्तों की गुफाओं में घुसाया और तब पता चला कि घर में रहने वाला भी अपने आप को ढूंढ रहा था हम अंधेरे में तो खुद को ढूंढ लेते थे और आज जब हम तरक्की की रोशनी में पहुंचे हैं तो हम आज अपने आप को न पहचान पाते हैं ना ढूंढ पाते हैं मसला शनात का है मसला तश्स का और मुस्तबिल की तश्कील तो हमारे बस की आज तक हुई नहीं माजी को तब्दील करने की फिक्र में है मुसलसल माजी को तब्दील करने की फिक्र में है क्या हमारा है क्या हमारा नहीं है आप देखेंगे कि कुछ थोड़े से बेसलीका खानदानों में कभी कभी वर्षे पर इस तरह के तनाजे खड़े होते हैं कि तो उनके सामने सलीके को और शर्म को भी शर्माने लगती है हम बिल्कुल उन्हीं खानदानों की तरह से तारीखी और तहजीबी वर्षे पर लड़ते हैं कठिन तुम्हारा लफ्ज है दिक्कत हमारा लफ्ज है हुँ? तुम्हें घबराहट होती है हमें खलजान होता है तुम घुचक्का रह जाते हो हम हैरान रह जाते हैं। जबानों का जोग्राफिया होता है और जोग्राफिया सिर्फ एक मुल्क का जोग्राफिया नहीं होता जबाने हमसे ज्यादा अली जरफ हैं अपना जोग्राफिया ज्यादा वसी रखती हैं बहुत हमसे ज्यादा वसी रखती एक और कमाल हमने ये किया कि कि जब उर्दू से खफा हुए तो हमने सोचा कि चलो अब हम जो हमारी अपने इलाके की ज़वाने हैं उनको अपने तकबुर की खूंटी पर टांगते हैं फिर हमने उनको अपनी तकबुर की खूंटी पर टांगा और तब उर्दू का कद और भी छोटा लगने लगा बताइए किसने कहा कि उर्दू शिमाली हिंदुस्तान के लोगों की जबान थी ये से साबित हो गया? और कहा किसने कहा कि फौजी जो थे वो इतनी शुस्ता ऐसी मोहब्बत की जबान इतनी नरम जबान इतनी खूबसूरत जबान बोलते आए थे वो तो बोलते हैं सीधा उल्टा आगे पीछे ऊपर नीचे इसके आगे कुछ नहीं आप बताइए कि जिनके अल्फाज का जखीरा महदूद होगा उनका तस्वर कैसे लामहदूद हो जाएगा जो लामहदूद जखीरा अल्फाज है वो लामहदूद तस्वर देता है एक शबे वसल है हर शायर पर मुख्तलिफ तरह से गुजरी। एक शबे हिजर है हम पर तो पैसठ छियासठ साल से गुजर रही है और गुजर नहीं चुकती सवाल यह है कि उस दो लफ्जों के अंदर कितने एहसास के तनाजुर कितने तजर्बे की तह और कितना तहजीब का अक्स मौजूद है ये कहते और ये कहते जर यार मेरा आता सब कहने की बातें हैं कुछ भी न कहा जाता हमारी तहजीब तो ये थी हमारी ये तहजीब थोड़ी थी कि हम कहें कि आई लव यू और पलक झपकने से पहले जवाब आए कि आई लव यू टू <laughs> हम तो हम तो ये समझते थे कि जब मोहब्बत का इजहार कर देते हैं तो मोहब्बत सर हो जाती है जितना उसका इकफा कर लेते हैं गर तर रहती है जब मोहब्बत का उसे तर करता है, तो लफ्ज भी वो आएंगे जो जो किनाया होंगे जो रम्ज होंगे, जो तस्बी होगी जो इस तारा होगा सामने की बात नहीं होगी सामने की बात तो आंख देखती है आँख के पीछे की बात एहसास देखता है और एहसास को कभी इस बात की जरूरत नहीं होती कि आंख उस पर अपनी गवाही का अंगूठा लगाए कि मैंने देख लिया मैंने ये जाना कि गोया ये भी मेरे दिल में है और किसने कहा कि तो उर्दू में और उर्दू शायरी में सिर्फ मोहब्बत करने वाले हमेशा मरते मिटते रहते हैं गालिब का तंतना तो अपनी जगह है मीर जैसा नाजुक मिजाज भी अपनी तबीयत की अपनी तबीयत का जो एहसास है इज्जत नफ्स है उसको हाथ से नहीं जाता गिब जब ये कहे कि मत पूछ कि क्या हाल है मेरा तेरे पीछे। ये देख कि क्या रंग है तेरा मेरे आगे। मुझे अंग्रेजी में एक ऐसा शेर दिखा दीजिएगा आप यकीन मानिए मैं आपके गुलाम हो जाऊंगी <laughs> एक कोई कोई एक तरफ की बात बता दीजिएगा तो समझ में आ जाएगी बात मीर ये कहता है एक शेर में कि दिल की जीरानी का क्या मस्कूर है ये नगर लूटा गया और मेरी उर्दू की उस्तानी शागि शा, से कहती है कि शायर इस शेर में कहता है कि है मेरे महबूब तूने हमेशा मुझसे बेवफाई की है हमेशा बेरुखी की है तो मेरा क्या है एक दफा ना सही सौ दफा लुटते रहे मीर जिसे मैं दुनिया के बड़े शायरों में समझती हूँ मेरी क्या मजाल के समझू बड़े शायर उन्हें दुनिया के बड़े शायरों में समझते वो ऐसा बेवकूफ आदमी था कि ऐसे ही तजर्बे को सौ दफा कहता गया और फिर एक शेर लिख के भी चला गया हाँ जब दिल और दिल्ली एक हो जाए और कभी जाट लूटे कभी नादर शाह दन आए कभी कोई रातों को उचक्का लूट के ले जाए तो फिर जो दिल्ली पे गुजरती है वो दिल पे गुजरती है और जो दिल पे गुजरती है वो दिल्ली पे गुजरती है तारीख ऐसे लिखते हैं हम तो तारीख लिखते हैं सिपा सालारों की हमने आज तक इंसानों की तारीख नहीं लिखी तो एहसास की तारीख क्या लिखेंगे हम सिपा हमारी सारी तारीखें आप देखिए मोहम्मद बिन कासिम सिपा सालार अस्करी क्यादत अठारह बरस की उम्र में आए सिंध को पामाल ताराज करके वापस चले गए जला जलाल महमूद गजनवी बुद्ध छिकन अभी हमने उन्हें रहमतुल्ला कहना नहीं शुरू किया वहां तक भी हम पहुंचेंगे और उनकी अकलर दानिश और उनका हौसला देखिए कि सत्रह दफा आते हैं और एक ही जगह आते हैं। आप अपने तीन बरस के बच्चे को कहीं भेजिए वो सत्रह दफा एक ही जगह नहीं जाएगा वो सोमनाथ के बुद्ध तो कम थे वो सारे चढ़ावे थे जो हिंदुओं की मजहबी रिवायत में सोने की सूरत में जवाहरात की सूरत में हर साल का चढ़ावा चढ़ता है तो वो चढ़ावा जो किसी ने अपने खुदा पे चढ़ाया था वो हम खुदा के नाम लूट के ले गए ये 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 हमारी ये हमारी बर्दाश्त का आलम है ये ये हमारी रवादारी है और ये इस्लाम हमें सबक सिखाता है लेकिन उस शख्स का एक कमाल है मैं उसका इतराफ करती हूँ बामियान का बुत उसने नहीं तोड़ा था हमारे उसने सारे बुद्ध तोड़े बुद के बुद को हाथ नहीं लगाया था वो उसके लिए जो भी उसके लिए हमें तालिबान चाहिए थे और वो तालिबान सबसे पहले जिस बुद्ध को तोड़ रहे हैं वो तहजीब का बुद्ध है जो मेरे और आपकी नस्लों ने जो खून मेरे और आपकी रगों में गर्दिश करता है उसकी बदौलत पर वो बुद्ध बनाया